ध्यान में मुझे डमरू की आवाज़ आती है, ऐसे एक साधक का प्रश्न है। जब ध्यान में डमरू की आवाज़ आना एक बहुत ही शुभ और गहन आध्यात्मिक अनुभव है। डमरू की ध्वनि को ब्रह्मांडीय ध्वनि का प्रतीक माना जाता है। ये भगवान शिव से जुड़ी है और आध्यात्मिक जागृति या चेतना के उच्चतम स्तर को दर्शाती है। और इस नाद को आप जैसे सुनाई दे रहा है, इसको सुनते ही रहिए, क्योंकि ये आगे आपको आध्यात्मिक जगत में आगे एक उच्च स्तर पर ले जा रही है। आपकी ऊर्जा का प्रवाह सूक्ष्म नाड़ी में एक्टिव हो रहा है